मिनी नाम की बिल्ली रोज आंगन में धूप सेकती है। एक दिन उसे एक सुंदर तितली नजर आती है जो दूर उड़ जाती है। वो उस तितली के पीछे भागते हुए जंगल में बहुत दूर चली जाती है। अंधेरा हो जाता है और मिनी को डर लगने लगता है। तभी उसके पास एक लोमड़ी आती है। मिनी को राहत मिलती है और दोनों साथ में रात गुजारते हैं। और दूसरे दिन वह वापस घर की तलाश में निकल जाती है। वो देखती है कि उसकी मालकिन सुबह से शाम तक उसका इंतजार कर रही है और मिनी को देखकर वह बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और मिनी को गले लगा लेती है। और दूसरे दिन से मिनी फिर से धूप सेकने लग जाती है। और तीसरे दिन मिनी फिर गायब हो जाती है क्योंकि आपने सब्सक्राइब नहीं किया।